हम हैं ऋतु कम्युनिकेशंस। दोस्तों, आज आपको सैमसंग A21S में चार्जिंग जैक लगाना सिखाएंगे कि इसमें चार्जिंग जैक कैसे लगता है। सबसे पहले हम फ़ोन को लेंगे और इसमें पीछे बैक ढक्कन होता है। उस बैक ढक्कन को निकालने के लिए हम सबसे पहले LCD सेपरेटर पे रखेंगे थोड़ी देर के लिए। फ़ोन हीट चुका है। अब हम इसका बैक पैनल निकाल रहे हैं। जब तक हम इसका बैक पैनल निकालते हैं तब तक आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, और आप अगर नए सब्सक्राइबर हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दीजिए। हमारा पता ऋतु कम्युनिकेशन, शॉप नंबर F333, LIG फ्लैट, नोएडा सेक्टर 40। संपर्क करें 9990606875 या फिर 8447777205 पर।